अस्सलामुअलैकुम। पिछली रात मक्का में ऐसा खौफनाक मंजर देखा गया कि सबके होश उड़ गए, जिसे देखकर सबके होश उड़ गए। इतनी ख़तरनाक बारिश हुई और ऊपर से ऐसा तूफ़ान चला जिसने सबको उड़ा फेंका, और इस तरह से बिजली गिरी कि लोग कहने लगे कि इससे पहले ऐसी बिजली नहीं देखी। तो कल रात मक्का में जो भी मौसम ने कोहराम मचाया उसे आप भी अपनी आंखों से देखें, और फिर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि ऐसा क्यों हुआ। मक्का शरीफ में कल रात इतना खौफनाक तूफ़ान चला और इतनी तेज़ बारिश हुई कि ये देखकर सबका दिल दहल गया। जैसा कि आप भी देख सकते हैं कि कितना खौफनाक ये मंज़र है, किस कदर तूफ़ान चल रहा है जिसने हर एक चीज़ को उड़ा फेंका, किस कदर ख़तरनाक बारिश हो रही है और किस कदर खौफनाक बिजलियाँ चमक रही है। आज इससे पहले लोगों ने इतना खौफनाक मंजर मक्का में नहीं देखा। ये सब अल्लाह की तरफ से एक इशारा है कि तौबा कर लो, तौबा कर लो, अभी वक्त है, क्योंकि कौन सी ऐसी बुराई नहीं जो आज इतने मुक़द्दस सरज़मीन पर नहीं हो रही होगी। नाच गाना, शराब, जिना, अय्याशी सब कुछ मक्का में होने लगा। बहुत जल्द अल्लाह सऊदी की इस नापाक हुकूमत को निस्तो नाबूद करके इस सरजमीन को बुराई से पाक कर देगा।
पढ़ता हूँ तो कहती है ये खालिक की किताब है, मिसले यहूदी ये सऊदी भी अजाब। इस कौम के बारे में कमर और क्या लिखें, काबे की कमाई से जो पीते हैं शराब।